अबरार की नज़र अचानक बालकनी की तरफ गई। सुबह का वक्त था। फजर के बाद घर में हल्की सी खामोशी थी और धूप धीरे धीरे फ्लोर पर फैल रही थी। बालकनी के पास एक छोटी सी चिड़िया बार बार आ रही थी, फिर उठ जाती थी, जैसे कुछ ढूंढ रही हो। अस्का अपने प्लांट्स के पास खड़ी थी। एक प्लांट की मिट्टी सूख गई थी तो उसने हल्का सा पानी डाल दिया। दोनों ने चिड़िया को चुपचाप देखा। ये बार बार यहाँ क्यों आ रही है? अबरार ने पूछा। शायद इसको पानी चाहिए, अस्का ने कहा। अबरार ने बिना देर किए किचन से एक छोटा बोल लिया, उसमें पानी भरा और बालकनी के कॉर्नर में रख दिया। अस्का ने भी थोड़े सीड्स रख दिए। थोड़ी देर बाद चिड़िया वापस आई। इस बार वह सीधा बाउल के पास गई, पानी पिया और उड़ गई। अबरार ने धीरे से कहा, मैं आज से रोज यहाँ पानी रखूंगा। शाम को जब अब्बू ने यह देखा तो उनके चेहरे पर खुशी आ गई। उन्होंने दोनों को देखा और नरमी से कहा कि अच्छा काम कभी छोटा नहीं होता। अगली सुबह वहाँ एक नहीं, 2 चिड़िया आई थी। अब्बू ने प्यार से अबरार और अस्का को पास बुलाया और कहा, देखो बेटा, जब तुम किसी प्यासे को पानी देते हो या किसी की छोटी सी मदद करते हो तो अल्लाह उस पर खुश होता है। रहमत करने वालों पर अल्लाह भी रहमत करता है। फिर अबू मुस्कुराए और बोले, और सिर्फ तुम दोनों नहीं, जो भी ये कहानी सुन रहा है, तुम सब भी आज से ये वादा करो ना कि जब भी किसी को जरूरत हो तुम उसकी हेल्प जरूर करोगे, चाहे छोटी सी ही क्यों ना हो।